माइक नाम का मुर्गा बिना सर के भी 18 महीने तक जीवित रहा था। आप इसके बारे में विकिपीडिया पर भी पढ़ सकते हैं, जैसे आप पिक में देख रहे हो। फैक्ट नंबर 2, जेब्रा काले रंग का होता है, सफ़ेद रंग की तो जेब्रा पर केवल धारियाँ ही होती है। फैक्ट नंबर 3, अगर एक बत्तख का बच्चा पैदा होने के 10 मिनट बाद वो आपको देख ले तो वो आपको ही अपनी माँ समझेगा। फैक्ट नंबर 4, टार्डिग्रेड इस जीव को मारना दुनिया में सबसे मुश्किल काम है, या कहो तो कठिन काम है, क्योंकि यह जीव स्पेस में भी जिंदा रह सकता है। फैक्ट नंबर 5, जुगनू एक ऐसा जीव है जो बिना खाए पिए भी जीवित रह सकता है। फैक्ट नंबर 6, जेलीफिश जीव ऐसा है जिसके ना तो दिल है और ना ही दिमाग है। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।